अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम बात कर रहे हैं क्रोज सिरप के मुतल्लक, जो कि खांसी के इलाज के लिए इस्तेमाल होता है। इसमें पाए जाने वाले इंग्रेडिएंट्स आईवी लीव एक्सटेंडेड है, जो कि ये कुदरती जड़ें हैं जो पौधों से हासिल की जाती हैं और खांसी को कम करने में मदद देती हैं। इस्तेमाल की वजह से खांसी या बलगम खांसी में आराम देता है, गले में खराश या जलन को कम करता है, सांस की नाली को खोलने में मदद देता है, बलगम गलम को खारिज करने में मदद देता है। इस तरह की मजीद मालूमात और वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल एमडी डॉक्टर फार्मेसी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि इस तरह की मजीद मालूमात वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।